आज स्वाद चौक में हम बनाएंगे सर्दियों की स्पेशल मिठाई। जो मिठाई तो है ही, साथ ही है इसमें बहुत सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ जो हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करेंगे, साथ ही हमारी स्किन, हेयर और जॉइंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। बस डेली आपको इसका एक पीस अपनी डाइट में शामिल करना है और फिर सर्दियों में होने वाली खांसी जुकाम आपके पास भी नहीं आएगी। और इसे बनाना बिल्कुल आसान है और बनाने के बाद आप इसे 3 से 4 महीने तक आराम से स्टोर कर सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं राशि की मम्मा स्वाद चौक में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। तो चलिए देखते हैं आज की रेसिपी को हमें कैसे बनाना है। आज की इस स्पेशल रेसिपी को बनाने के लिए हमें चाहिए गुड़। मैंने यहाँ पे 1 किलो गुड़ लिया है। जो मार्केट में इजीली अवेलेबल हो वो गुड़ आप यहाँ पे ले सकते हैं। और गुड़ को हमें छोटे छोटे पीस में कट करना है। मैं यहाँ चाकू की सहायता से इसे कट कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं या फिर आप इसे मूसली से या किसी पत्थर से थोड़ा सा सॉफ्ट कर सकते हैं। उससे ये आसानी से सॉफ्ट हो जाएगा और फिर जब हम इसे कुक करेंगे तो बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाएगा। गुड़ के अंदर बहुत ही अच्छी क्वालिटी पाई जाती हैं जो हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती हैं। गुड़ यदि हम डेली अपनी डाइट में शामिल कर लें तो शरीर में खून की कमी दूर होती है, साथ ही हमारे मेटाबॉलिज्म को ये स्ट्रॉन्ग करता है, जिससे हमें ब्लोटिंग की समस्या दूर हो जाएगी। जो पेट फूलने वाली समस्या होती है खाना खाने के बाद, वो दूर हो जाती है। और गुड़ को खाते ही हमें इंस्टेंट एनर्जी मिलती है। यदि आपको थोड़ी सी वीकनेस हो तो हल्की सी मात्रा में यदि आप गुड़ खा लेंगे तो आपको तुरंत एनर्जी मिल जाएगी और वीकनेस दूर हो जाएगी। हमें डेली अपनी डाइट में गुड़ ज़रूर से शामिल करना चाहिए। इससे हमारी हेयर, हमारी स्किन, हमारे जोड़ों में बहुत अच्छा फ़ायदा मिलता है। साथ ही यदि हम सर्दियों में गुड़ खाते हैं तो सर्दियों में होने वाली खांसी जुकाम से भी हम बचे रहते हैं। हमने सारे गुड़ को छोटे छोटे पीस में कट कर लिया है। अब हम लेंगे एक नारियल का गोला। मैंने यहाँ पे ड्राई नारियल लिया है और मीडियम साइज का हमें गोला ले लेना है। इसे हम छोटे छोटे पीस में कट करेंगे। आप चाहें तो इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं और आप ड्राई नारियल की जगह नारियल का बुरादा भी ले सकते हैं, डेसिकेटेड कोकोनट। लेकिन जो हम डेसिकेटेड कोकोनट लेते हैं उसमें से इसका तेल निकाल लिया जाता है, फिर इतना बेनिफिट इसका नहीं मिलता है। इसलिए कोशिश करें आप नारियल का गोला ही लें। नारियल की क्वालिटीज़ की बात करें तो नारियल में नेचुरल एसेंशियल ऑयल पाया जाता है जो हमारी स्किन और हेयर के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। साथ ही इसमें हाई क्वालिटी का फाइबर पाया जाता है। यदि आपने नारियल को अपनी डाइट में शामिल किया तो आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम नहीं होगी। साथ ही ये वेट रिड्यूस में भी हेल्प करता है। नारियल को हमने छोटे छोटे पीस में कट कर लिया है। अब हम चलते हैं गैस की ओर। गैस पर मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें हम डालेंगे 250 ग्राम पीनट्स यानी मूंगफली के दाने। और इसे हमें स्लो मीडियम फ्लेम पे रोस्ट करना है करीब 7 से 8 मिनट तक। यानी कि जब तक हम इसे रोस्ट करेंगे जब तक कि इसकी स्किन का कलर चेंज ना हो जाए और एक चटकने की आवाज़ ना आने लग जाए, साथ ही इसकी स्किन निकलना स्टार्ट ना हो जाए। मूंगफली की बात करें तो मूंगफली में अच्छी क्वालिटी का प्रोटीन, फाइबर, विटामिन पाया जाता है। साथ ही इसमें माइक्रोन्यूट्रिएंट्स जैसे जिंक, मैग्नीशियम, कैल्शियम और पोटेशियम भी बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है। इसीलिए मूंगफली को गरीबों का बादाम भी कहते हैं, क्योंकि मूंगफली में बादाम की इक्वली सारी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है। मूंगफली को भी हमने सेक लिया है। एक बार इसे चेक कर लेते हैं। इसकी स्किन आसानी से निकल रही है। अब मूंगफली को हम दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे। सेम कढ़ाई में अब हमें नारियल को भी 2 से 3 मिनट तक हल्का सा भून लेना है, रोस्ट कर लेना है। नारियल को चाहें तो आप बिना रोस्ट करे भी डाल सकते हैं, लेकिन यदि आप इसे हल्का सा रोस्ट कर लेंगे तो इसके जो एसेंशियल ऑयल्स हैं वो थोड़े से रिलीज हो जाएंगे। इससे हमारी जो भी डिश बनती है वो थोड़ी स्वाद में ज़्यादा अच्छी बनती है। नारियल को भी हम दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसे भी ठंडा कर लेंगे। अब हमें लेना है 1 बड़ा चम्मच सौंफ, साथ ही हम लेंगे 1 बड़ा चम्मच तिल। इन्हें भी हमें 2 से 3 मिनट तक रोस्ट कर लेना है जब तक कि इसमें चटकने की आवाज़ ना आने लग जाए और हल्का सा इनका कलर चेंज ना हो जाए। सौंफ में अच्छा फाइबर पाया जाता है। साथ ही तिल के अंदर अच्छी क्वालिटी का प्रोटीन होता है और मैग्नीशियम, पोटेशियम अच्छी क्वालिटी में पाए जाते हैं। और इन्हें रोस्ट करने के बाद इन्हें भी हम बाहर निकाल लेंगे और ठंडा कर लेंगे। अब जो हमने मूंगफली सेकी थी उसके हमें छिलके उतार लेने हैं और छिलके उतारने के बाद इसे हमें पल्स मोड पे दरदरा पीस लेना है। आप चाहें तो मूंगफली को छिलके सहित भी डाल सकते हैं। साथ ही हमने जो नारियल सेका था उसको भी हमें पल्स मोड पे दरदरा पीस लेना है। अब हम गैस पर फिर से एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसके अंदर 1 छोटा चम्मच घी डाल देंगे।
घी की क्वांटिटी हमें बहुत ही कम डालनी है, लेकिन आप चाहें तो घी 2 से 3 चम्मच भी डाल सकते हैं, उससे कोई इश्यू नहीं है। घी हल्का सा मेल्ट हो जाएगा, उसके बाद हमने जो गुड़ काट के रखा था वो सारा गुड़ इसके अंदर डाल देंगे और स्लो मीडियम फ्लेम पे अब हमें गुड़ को मेल्ट करना है। जो गुड़ हमने छोटा-छोटा पीस में कट किया था, इस कारण गुड़ बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाएगा। करीब 2 से 3 मिनट में गुड़ मेल्ट हो जाएगा और गुड़ को हमें केवल मेल्ट ही करना है, इसे कुक नहीं करना है। जब गुड़ बिल्कुल लिक्विड सा हो जाएगा, उसके बाद हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। गैस का फ्लेम बंद करने के बाद हम गुड़ में डालेंगे बहुत ही पावरफुल इंग्रेडिएंट्स जो हमारी बॉडी को नेचुरल तरीके से गर्म रखेंगी। इसके लिए मैंने ली है 1 चम्मच हल्दी का पाउडर, जिसे हमें थोड़ा फैलाते हुए डालना है। साथ ही हम इसमें डाल देंगे 1 चम्मच जिंजर पाउडर यानी सौंठ का पाउडर। इसे भी हम फैलाते हुए डालेंगे, जिससे मिक्स करने में आसानी रहेगी। 1 चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। काली मिर्च को हमें यहाँ पे दरदरा कूट के डालना है और पहले से बना हुआ पाउडर नहीं डालना है, बिल्कुल फ्रेशली से कूट के डालना है। 1 चम्मच मैंने यहाँ पे जायफल लिया है, एक जायफल को मैंने कूट लिया है। जायफल वही जायफल है जो हम छोटे बच्चों को सर्दी जुकाम होने पे घिस के देते हैं, उसी जायफल को हमें यहाँ पे कूट के डालना है। 1 चम्मच हम यहाँ पे इलायची का पाउडर भी डालेंगे। साथ ही हमने जो तिल और सौंफ सेकी है वो भी इसी टाइम डाल देंगे और मूंगफली और नारियल का पाउडर भी जो हमने ग्राइंड किया था वो डाल देंगे। अब सभी को हमें बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है। गुड़ हमने यहाँ पे मेल्ट कर लिया है तो बहुत ही आसानी से मिक्स हो जाएंगे। इन केस आपको लगे कि ये मिक्स नहीं हो रहे हैं, गुड़ थोड़ा सा टाइट हो गया है, तो हल्का सा गैस आप वापस से चालू करें और जब गुड़ हल्का सा फिर से मेल्ट हो जाएगा, गैस का फ्लेम बंद कर दें और मिक्स कर लें। इससे बहुत ही आसानी से ये मिक्स हो जाएगा। सभी को हमें बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है, जिससे इक्वली सारे गुड़ के अंदर हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिक्स हो जाएं और ये बिल्कुल एक सार हो जाए। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएंगे, उसके बाद हमने एक प्लेट पे पहले से ही घी लगा के इसे ग्रीस कर लिया था। आप चाहें तो कोई भी कंटेनर ले सकते हैं जिसमें भी आपको इसको जमाना हो। और जो हमने मिक्सचर तैयार किया है, सारा मिक्सचर इसके अंदर प्लेट के अंदर डाल देंगे। अब आप चाहें तो इसके लड्डू भी बना सकते हैं। लड्डू बिल्कुल छोटी साइज़ के बनाने हैं, लगभग एक छोटे नींबू की साइज़ के बनाएंगे और एक बार में केवल एक लड्डू ही हमें कंज्यूम करना है। लेकिन आज इसे मैं बर्फ़ी की तरह जमाऊंगी। इसके लिए हमें इसे पूरी प्लेट पे फैला देना है और ऊपर से हल्का सा इसे फ्लैट कर देंगे चमचे की सहायता से और आधा घंटे तक इसे ठंडा करना है। ठंडा करने से पहले हमें एक काम और करना है। चाकू पे मैंने थोड़ा सा घी लगाया है और चाकू पे घी लगाने के बाद इसे पीसेज में कट कर लेंगे। यदि हम इसमें पहले से कट लगा लेंगे तो जब हम इसे बाद में ठंडा होने के बाद कट करेंगे तो आसानी से कट हो जाएगा, नहीं तो ये टाइट होने के बाद कट लगाने में थोड़ी सी दिक्कत आती है। और कट लगाने के बाद इसे हम सेट होने के लिए आधा घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। हमारा गुड़ अच्छे से सेट हो गया है और जो हमने कट लगाए थे उस पर एक बार फिर से हम चाकू से कट करेंगे, जिससे आसानी से निकल जाएगा। और मैं आपको दिखा देती हूँ, बिल्कुल सॉफ्ट हमारा गुड़ बना है। तोड़ के देखेंगे तो आप बिल्कुल भी ये हार्ड नहीं है और इसका हमें एक पीस कंज्यूम करना है दिन में एक बार। यदि आप इसे गुनगुने दूध के साथ लेंगे तो इसके ज़्यादा बेनिफिट आपको मिलेंगे, नहीं तो आप बिना दूध के भी इसे यूज कर सकते हैं और बच्चों को केवल इसका आधा पीस ही देना है। तो कैसी लगी आज की रेसिपी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से शेयर करना और इस बार सर्दियों में आप इस गुड़ को ज़रूर से बना के रखना। तो मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग।